क्या हुआ? यांग, अंदर आओ, मेरे भाई से मिलो। मैं हूँ मेंग शाओशान और ये है मेंग शाओडोंग। तुम तो पूरी तरह बदल गए। तुम ऊपर का बटन बंद रखते थे ना? यहाँ गर्मी ज्यादा है इसलिए खोल दिया। लोगों को लगेगा तुम मुझसे लड़ने वाले हो। हो भी सकता है। मैं मुंह धोकर आया। फॉर्मेलिटी करना बंद करो। तुम गलत समझ रहे हो। सफर किया इसलिए गर्दन दर्द हो रही है। मुझे दवाई लगानी है। अगर मुझसे बात करना चाहते हो तो यहीं रुको। तुम यहाँ क्या कर रही हो? कुछ खाया तुमने? वैसे मैं थोड़ा थक गया हूँ इसलिए सोने जा रहा हूँ। आप लोग बातें करो आपस में। तुम्हारे रूम से मुझे कुछ लेना है। तुम मुझे वहां ऐसे अकेला क्यों छोड़ाए? सब ठीक होगा ना? ये लोग यहाँ लड़ाई तो नहीं करेंगे। इन्हें बाहर लड़ाई करनी चाहिए ताकि एक दूसरे को जान से ना मारे। क्या मतलब ये? नहीं, बाहर लड़ना तो और भी बेकार है। अगर किसी ने पुलिस को बुलाया तो इन दोनों को जेल हो जाएगी। हाँ, इन्हें घर में ही लड़ना चाहिए। ये कैसा रहेगा? अगर लड़ाई होती है तो मैं बाहर जाकर बेहोश होने की एक्टिंग करूंगा। भाई मुझे संभालेगा और तुम उसे बाहर ले जाना। मैं योंग के लिए बेहोश हो जाऊंगा। देखो तो जरा। यिनगुओ, हाँ बोलिए। दरवाजा बंद रखो। क्या हो गया तुम्हें? कुछ कहना चाहते हो? मुझे नहीं पता कैसे कहूं। तो फिर सोचते रहो। कुछ आवाज आ रही है क्या? बातें करें अब। मैं तुमसे मिलने आया हूं। मुझसे मिलने बहुत लोग आते हैं, सच में। तुम्हें हमेशा खुद को बिजी रखना चाहिए। बात क्या है? मैंने कई सालों से तुम्हारे बारे में नहीं सुना। ये बात मुझे अजीब सी लगी। तुम्हारा यहाँ रहना सब जियोटीन के लिए तो नहीं है? तुमने खेलना छोड़ दिया। ये बुरी बात नहीं है? नई जिंदगी। कैसी नहीं? कुछ बताओ उसके बारे में। अभी भी वही गुस्सा? हाँ, मैं तुमसे बात कर रहा हूं तो थोड़ा प्यार से करो, ठीक है? कुछ नहीं। कितनी गर्मी है। हाँ।
एक वर्ल्ड चैंपियन मुझ जैसे बेकार से क्यों मिलने आएगा? खुद का मजाक? हाँ, क्या हुआ उस शान और शौकत का? अब जिंदगी कुछ और है। कैसी शान, अब और नहीं। मैं पुराने दोस्तों के साथ लंच पर जाना चाहूंगा, लेकिन मैं इन सब में कोई रुचि नहीं रखता। ठीक है, तो फिर मेरी बहन? हमें ग्रैंडमा को फोन करना चाहिए। नहीं, अभी इसकी नौबत नहीं आई है। अच्छा तरीका है। मैं कोई पागल नहीं हूं, तो मैं ठीक था। महंग शेडोंग बच्चों की तरह मत करो। चलो, कम से कम मेरी बहन तो काबू में आए। अच्छा लगा, यहां पर एक बिलियर्ड रूम पास में ही है। चलो फिर देखते हैं कि क्या तुम मेरी बहन के लायक हो। मेरे साथ खेलने के लिए बहानों की जरूरत नहीं है, तुम्हें पता है ना। चलो वहां मिलते हैं। और हाँ, शर्ट पहन लेना, ऐसे अनाड़ी कपड़ों में मेरे साथ नहीं खेल सकते। बिल्कुल नहीं सुधरा, और सुधरेगा भी नहीं। लगता है चला गया। मैं चेक करती हूँ। ओके। गया क्या? लगता तो है। उसने तुम्हें मारा तो नहीं ना? कपड़े बदल रहा हूँ। ओह, दोबारा चेंज? काफी समय से ये सब नहीं पहना है। अजीब लग रहा है क्या? नहीं, नहीं नहीं, कॉलर मुड़ा हुआ है बस। अब ठीक है। तुम्हारे भाई ने मुझे खेलने बुलाया, तुम चाहो तो आ सकती हो, वरना कोई बात नहीं, हमें ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, जल्दी आ जाएंगे। तो तुम आ रही हो ना? अरे यांग भी चला गया। उसने कहा कि वो भाई के साथ खेलने जाएगा। हे, ये मेरा दोस्त है। हाँ, तुम्हारा रूम इंतजार कर रहा है। लेन लेन, तुम्हारी गर्लफ्रेंड रोज प्रैक्टिस करती है, वो रोज यहाँ आती है खेलने। हाँ, उसे कंपटीशन की तैयारी करनी है और कुछ नहीं, इंटरनेशनल है। ओह, बढ़िया है।